हरे कृष्णा, डिवोटी हेल्थ केयर में आपका स्वागत है। अगर आपको डायरिया हो गया है तो अमृत धारा, ये दिव्य धारा की 2 बूंद 1 गिलास गुनगुने पानी में डाल के पीने से हर 4-4 घंटे में ये डायरिया बिल्कुल बंद हो जाएगा। इसके साथ साथ अगर पेट में कीड़े हो गए हैं तो उसको नाभि पे लगा लीजिए, या शरीर में कहीं पे दर्द है, सूजन है तो इसकी मालिश कर लीजिए। जुखाम, नज़ला, सिर में दर्द हो गया है तो उसको रुमाल में डाल के सूंघ लीजिए। इसको कभी भी नाक के ऊपर मत लगाइए, ये तीखी होती है तो नाक में जलन भी मचा सकती है। हरे कृष्णा, थैंक यू सो मच।